ये भैंसा मधुमक्खियों के छत्ते से शहद को खा रहा होता है। तभी भैंसा के ऊपर कई मधुमक्खियां पीछे पड़ जाती है, जिससे भैंसा चिल्लाते हुए भागता है। तभी भैंसा एक व्यक्ति के पास जाता है और व्यक्ति भैंसा की हालत को देखकर तुरंत रेस्क्यू टीम को फोन कर देता है। फिर रेस्क्यू टीम जल्दी से आती है। रेस्क्यू टीम भैंसे के शरीर पर एक दवा को छिड़कने लगती है। धीरे धीरे मधुमक्खियां भैंस के शरीर से भागने लगते हैं और भैंस को आखिरकार रेस्क्यू टीम बचा ही लेती है। यह क्या अभी तक आप लोगों ने इस भैंसे के लिए सब्सक्राइब